भक्तजनों, जो गुरु मच्छिंद्र नाथ ने आवाज लगाई अपने चेले को, कुरड़ी के अंदर से आवाज आती कि हाँ गुरुजी। इतनी आवाज सुन के गुरु मच्छिंद्र नाथ जी बड़े खुश हुए और कुरड़ी के अंदर से उनके शिष्य, उनके चेले, उनका चेला बोलता है कि हाँ गुरुजी आगे आपकी तो बहुत याद सतारी, मेरे को 12 साल हो गए। और कैसे बातें होती हैं भक्तों, सुनिएगा। ओहो सुनो नाथ मच्छिंद्र गुरुजी मेरे, यो बोले से तेरा लाल। ए गुरुजी सुनो नाथ मच्छिंद्र गुरुजी मेरे, यो बोले से तेरा लाल। गुरुजी तेरी याद सतावे ओ मन हो गए 12 साल। गुरुजी तेरी याद सतावे ओ मन हो गए 12 साल। सुनो नाथ मच्छिंद्र गुरुजी मेरे, यो बोले से तेरा लाल। गुरुजी तेरी याद सतावे ओ मन हो गए 12 साल। गुरुजी तेरी याद सतावे ओ मन हो गए 12 साल। किसकी कोख ते पैदा होया, तेरी किसने भभूति खाई। और कौन से मेरी जननी माई, आज खोल सुना दे आल। गुरुजी तेरी याद सतावे वो मन हो गए 12 साल। गुरुजी तेरी याद सतावे वो मन हो गए 12 साल। और मच्छिंद्र नाथ के चेले कहते कि हे गुरुजी, बड़ा दुख पाया हूं मैं। आज आप कितने दिनों में 12 साल में आए हो, और क्या कहा।